दोस्तों नमस्ते गेम शो बखैर आप ले कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त आपका होस्ट शेख उस्मान फिर से आज हूं एक और नई वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं आपका दोस्त अलीशा अपने रिएक्शन चैनल के साथ आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने पेश हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम कामरान। ओके तो दोस्तों तो आज हम आपके सामने एक नई वीडियो लेके हाजिर हुए हैं। तो ये वीडियो बेसिकली एक ट्रेलर है, सिकंदर 2 एक नई फिल्म आ रही है उसके ऊपर है ये ट्रेलर। उसके ऊपर क्या है, ये उसके उसी का एक ट्रेलर है। तो बगैर आपका टाइम जाया गया चले आइए वीडियो शूट करते हैं। पिस्टल चो निकली .22 की गोली भी बंदे की जान ले सकती है, पर मैं 9mm का फायर वजन से भी बच गया। समझ नहीं आता कि मेरा बचना चंगी गल सी या नहीं। बहुत वड्डी गलती कर ली तू बिना पुछे बैठ के, चल खड़ा हो नहीं तो कन लाल कर दूं। ओ प्यार नाल कहिंदा उठ भी जांदा, धमकी तां चल दे ना अज कबरां च उठ के देण, ओहदे तों नहीं दबदा जट। ਜਿਹੜੇ ਤੂੰ ਲੱਛਣ ਫੜਿਆ ਨਾ ਬਦਮਾਸ਼ੀਆਂ ਵਾਲੇ, ਛੱਡ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਹਿ ਕੇ ਰੋਏਗਾ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਮੇਰੀ ਲੇਡੀ ਸਿੰਗ, ਕੋਈ ਨਾ ਇਸ ਵਾਰ ਦੇਖਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਕਿਹਦੀ ਲਾਲ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਰ ਵਾਰੀ ਲਾਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਬੇਸੀਆਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਲੈ ਜਿਓ, ਵੋਟਾਂ 'ਚ ਕੰਮ ਆਉਣਗੀਆਂ। ਇਹ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਹੈ ਤੇ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਹੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਤਾਉਂਦੇ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਤੇ 4 ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਾਤੀ ਚੱਕ ਕਰੇ ਨੇ, ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਸ਼ੇਰ ਭੁੱਲਰ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰੂਗਾ। MSU ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਕਿਹੜੀ ਫਿਲਮ ਦੇਖ ਕੇ ਆਇਆ? ਦੇਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਬਾਬੇ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਮਿਸ ਪ੍ਰੀਤ ਨਾਲ ਸਿਨੇਮੇ ਚ ਫਿਲਮ ਬਣਾਉਣਗੇ। ਅਸੀਂ ਲੱਗਿਆ ਮੁੰਡਾ ਦੇ ਨੂੰ ਭਾਈ, ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਮੈਂ ਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਮੇਰਾ ਸਟਾਰ ਕੰਪੇਨਰ ਹੈ। ਹਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸਕਦਾ ਭਾਈ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਬਿਠਾ ਦੇਣ, ਮੁੰਡਾ ਲੈ ਜੋ। ਪੁੱਤ ਤੂੰ ਲੈ ਤਾਂ ਆਏਗਾ ਨਾ ਭੱਲੀ ਨੂੰ ਵਾਪਸ? ਹਾਂ ਬੇਬੀ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆਵਾਂ ਭਾਵੇਂ ਨਾ, ਆਪਣਾ ਬੱਲੀ ਜ਼ਰੂਰ ਵਾਪਸ ਆਊਗਾ। ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਚਿੰਤਾ ਦੀ ਖਾਸ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਸਿਕੰਦਰ, ਸੁਣਿਆ ਫੇਰ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਸਾਰਾ ਸਿਕੰਦਰ ਸਵੇਰ 'ਚ ਉੱਠ ਕੇ ਆਇਆ ਕਿੱਦਾਂ? ਕੁਛ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਾਂ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਡਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਡਰਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਬਸ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤਾਂ ਇਸ ਵਾਰ ਮੈਂ ਲੜਨੇ ਆ ਤੇ ਜਿੱਤਣੇ ਵੀ ਆ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਗਿਆ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਕਰੂੰਗਾ। ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਫੜਨੇ ਸੌਖੇ ਆ ਨਾ ਓਨੇ ਹੀ ਚਲਾਉਣੇ ਔਖੇ। ਇਸ ਵਾਰ ਸਿਕੰਦਰ ਦਾ ਸੇਵਾ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਹੱਥੀ ਬਾਲਾਂਗਾ। ਭੁੱਖਾ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਚਿਰਾ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਤੂਫਾਨ, ਦੋਵੇਂ ਖਤਰਨਾਕ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਗੱਡੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀ ਹੈ, ਹੌਲੋ ਦੀ ਆ, ਮੱਥੇ 'ਚ ਗੁਲਾਬ ਦਾ ਫੁੱਲ ਬਣਾ ਦੂ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਆਈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੇ ਨਾ ਉਹ ਇਸਕਾ ਭਾਈ ਥਾ, ਉਸਕਾ ਭਾਈ ਹੈ ਨਾ, ਇਸਕਾ ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਹੈ। ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਹੈ ਤੂੰ ਮੈਂ ਜੋ ਐਸ ਵਹੀ ਬਾਤ ਆ ਜਾਂਦੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਨਾ, ਕੋਈ ਗੈਂਗਸਟਰ ਗੈਂਗਸਟਰ ਟਾਈਪ ਕੋਈ ਗਰੁੱਪ ਹੋਗਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ ਇਹ ਨਾ ਉਸਨੇ ਕੋਈ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸੇ ਕੋ ਛੋਟਾ ਭਾਈ ਹੋਗਾ, ਤੋ ਉਸਨੇ ਕਹੀਂ ਉਸਕੋ ਫੜਕਾ ਦਿਆ ਹੋਗਾ ਜਾਂ ਪਕੜ ਕੇ ਬਾਂਧ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਆ ਹੋਗਾ ਕਿਸੇ ਸਾਈਡ ਪੇ, ਉਸਕਾ ਜੋ ਭਾਈ ਹੈ ਵੋ ਸਿਰ ਤੇ ਕਫਨ ਬਣ ਕੇ ਨਿਕਲ ਆਇਆ। ਨਹੀਂ ਸਿਕੰਦਰ 2 ਸਿਕੰਦਰ 2 ਜਿਹੜੀ ਮੂਵੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿਕੰਦਰ ਦਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਬਾਕੀ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਪਹਿਲੇ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਇਸ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਨਾਮਵਰ ਕੋਈ ਗੈਂਗਸਟਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਏਗੀ ਯੇ 10 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਸਿਕੰਦਰ ਨਾਮੀ ਚਿੜੀਆ ਕਹਾਂ ਸੇ ਉੜ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਈ, ਕੈਸੇ ਆ ਗਈ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਤੋ ਬ੍ਰਦਰਸ ਟ੍ਰੇਲਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ੇ ਕਾ ਥਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਟ੍ਰੇਲਰ ਮੇਂ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਸਭ ਪਹਿਲੇ ਭਾਈ ਕਾਮੀ ਬਤਾਓ ਇਸਮੇ ਆਪਕੋ ਕੌਨ ਕੌਨ ਸਾ ਸੀਨ ਪਸੰਦ ਆਇਆ? ਸੀਨ ਤੋ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਵੋ ਗੈਂਗਸਟਰ ਵਾਲਾ ਜੋ ਗੁਰੀ ਨੇ ਜੋ ਕੰਨ ਪਕੜ ਕੇ ਜੈਸੇ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਬਣਾਇਆ ਨਾ, ਉਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਉਸਨੇ ਡਿਜ਼ਾਇਨ ਬਣਾਇਆ, ਉਹ ਕਹਿ ਸੀਨ ਬਣਾਇਆ ਉਸਨੇ ਗੁਰੀ ਨੇ ਸੀਨ ਬਣਾਇਆ। ਬਾਕੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਗੈਂਗਸਟਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ
टाइप की मूवी है कि लड़ाई वाली है, एक्शन मूवी है, अच्छी एक्शन मूवी है। ओके भाई आप बताएं आपको इसमें कौन सा सीन पसंद आया? जब वो जेल में से बाहर निकल गया, क्या बात है उसने यू के वो मुझे उसके बाद जैसा कि हर जेआर जो है ना अपने बीआर को समझाता रहते है कि वो यार ऐसा ना कर, इंसान बन जो ऐसे तुम्हें चोट आ जाएगी, ये आ जाएगी। वो सीन जो इस फिल्म में वो देखा वो भी काफी अच्छा था, काबिले तारीफ था, उसके बाद असले की नुमाइश थी गुलाब का फूल बना दूंगा। तो दूसरा सवाल मैं काम ही आपको इस वीडियो से क्या सबक मिला कि हम अगर कॉलेज या यूनिवर्सिटी में पढ़ने जाते हैं तो हमारा ध्यान सिर्फ पढ़ाई की तरफ होना चाहिए, ना कि दूसरी एक्टिविटी एक्टिविटी की तरफ नहीं जाना चाहिए। हाँ गलत है, हम गलत इंसानों से मिलते हैं ना तो हम गलत काम करेंगे, अच्छे इंसान अच्छा काम करेंगे। इसलिए हमें चाहिए कि अगर हम पढ़ने जा रहे हैं तो हमने पढ़ना है, हमने कोई और काम नहीं करना। बहुत अच्छी बात की है कामरान भाई ने, जिंदाबाद, पसंद आई मुझे इनकी काफी बात। आपको क्या सबक मिला? मुझे तो यही सबक मिला है कि जो स्कूल लाइफ में बुरे होते हैं ना वो कॉलेज लाइफ में जाके मजीद बुरे हो जाते हैं। पॉलिटिशियन लोग जो है ना अपनी वो अथॉरिटी इस्तेमाल करते हैं अपनी पावर के लिए, स्टूडेंट को इस्तेमाल करते हैं। अदरवाइज आप बोले ना कि वो हलूसे नियत से इनके साथ हो, वो नहीं होता इनमें। उनकी नजरों में ये जो स्टूडेंट होते हैं ये पैसों के पले हुए कुत्ते गैस होते हैं, बिल्कुल पैसे फेंके लड़ाई करवाते हैं। जैसे आपने देखा कि सिकंदर अपनी माँ को बोल के आए कि आपका बेटा वापिस आएगा, बिल्कुल उस माँ की आपने एक कंडीशन देखी है कि क्या थी कि वो रो रही थी, घबराई हुई थी कि वो पता नहीं क्या होगा मेरे बेटे के साथ, क्या होगा, जिंदा आएगा भी नहीं। और उसके पहले बेटे का तो हमें ट्रेलर में पता ही नहीं चला वो गया किस खाते में है, बिल्कुल उसका तो कहीं पे कोई नाम निशान नहीं दिखाया, सिर्फ इतना दिखाया कि कॉलेज में स्टूडेंट लाइफ में मस्तियां कर रहा था। और कभी बैठ के जितने भी स्टूडेंट भाई है ये सोचे आप लोग कि अगर खुदा ना हास्ता आपको कुछ हो जाता है तो आपके पेरेंट्स, आपके बहन भाई, आपके रिलेटिव, उन पे क्या बीतती है। तो हमारा तो आपको आप लोगों को ये मशवरा ये वीडियो देख के प्लीज अगर आप भी स्कूल यूनिवर्सिटी या कॉलेज के अभी स्टूडेंट हैं तो अगर आपके साथ ऐसा कोई मसला दरपेश आता है तो मेहरबानी फरमा के कोई ऐसा कदम ना उठाइएगा कि जिससे आपके माँ बाप को मतलब कि नुकसान उठाना पड़े या वो पूरी जिंदगी रोते रहें कि आपके लिए कि क्या होंगे। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे और मेरे दोस्तों को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।